तुमने मेरे ऑफिस में क्या देखा, जल्दी से बताओ। नहीं, मैंने कुछ नहीं देखा। झूठ मत बोलो, मैंने तुम्हें देख लिया था कि तुमने मुझे ब्लैक चार्जर यूज करते हुए देख लिया। अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाए। वैसे मैंने एक प्लान बनाया है। कैसा प्लान? वैसे तुम्हें तो पता ही होगा कि मैंने उस ब्लैक चार्जर को डिस्ट्रॉय नहीं किया। नहीं। मैं अपनी फ्रेंड के साथ मिलकर उस चार्जर को और प्रोड्यूस करूंगा, क्योंकि उस चार्जर का यूज करके हम दूसरों की बैटरी चुरा सकते हैं और खुद को 2 सेकंड में चार्ज कर सकते हैं। शाबाश बेटा, बहुत